अरे वाह, आज कोई रेसिपी नहीं, आज तो सीड्स खा के ही पेट भरना होगा। शायद कोई आ रहा है, जल्दी से खा लेता हूँ। ये भी बहुत टेस्टी है। कोई आ रहा है, अब क्या करूँ? जल्दी जल्दी खा लेता हूँ। भूख लगी, जोरों से भूख लगी। ओह माय गॉड, अब मैं गिर जाता। बहुत ऊंचाई पर हूँ ना मैं। अरे ये क्या हुआ? ओहो, बहुत डर लग रहा है, पर खाना बहुत टेस्टी है।